मैं डॉक्टर नूरुल, मेरा कोलकाता होम्योपैथी टिप्स के एडवांस होम्योपैथी में आप सबों का स्वागत है, वेलकम है। आप लोगों के सामने बहुत ही अच्छा टॉपिक मैं लेके आता रहा हूँ, इंशाल्लाह फ्यूचर में भी लाता रहूँगा। दोस्तों, मैं आज कॉमन कोल्ड का डिस्कशन आप सबों के सामने लेकर आया हूँ। चूँकि कॉमन कोल्ड विंटर सीजन में या चेंजेबल वेदर में बहुत ही प्रॉब्लम करता है। अक्सर बच्चों में, अडल्ट में या ओल्ड एज में ये प्रॉब्लम देखने को मिलता है, जिससे आदमी बहुत ही परेशान हो जाते हैं। तो दोस्तों, मैं कॉमन कोल्ड का सिम्टम, कॉज और इसका बहुत ही अच्छा आसान होम्योपैथिक टिप्स या मेडिसिन आप सबों से शेयर करूंगा, जो मैं अपने एक्सपीरियंस से अच्छा पाया हूं। दोस्तों, तो प्लीज़ जो भी हमारे दोस्त हमारे चैनल से नए जुड़े हुए हैं, प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट करना ना भूलें और ऊपर वाले राइट साइड में बेल आइकन को दबा दें। दोस्तों, तो लीजिए हम शुरू करते हैं। कॉमन कोल्ड का सिम्टम क्या होता है? कॉमन कोल्ड में अक्सर देखा जाता है कि नाक से पानी जाता है, और कभी कभी नाक का पानी इतना तेज़ होता है पेशेंट का नाक नीचे में यहाँ पर छिल जाता है। कभी कभी आँख से भी पानी जाता है, कभी कभी बहुत ज़्यादा छींक या स्नेजिंग होता है, और कभी कभी फीवर, सर में दर्द, माथा भारी, ये आमतौर पर देखा जाता है। दोस्तों, इसकी वजह से एलोपैथी बहुत ही ज़्यादा ट्रीटमेंट या टेबलेट, एंटीबायोटिक खाते हैं, जिसकी वजह से कॉन्स्टिपेशन वगैरह देखने को मिलता है। होम्योपैथी में ऐसा कुछ नहीं होता है। होम्योपैथी में आपके लिए बहुत ही अच्छा लाभदायी ट्रीटमेंट होता है, विदाउट साइड इफ़ेक्ट के। दोस्तों, इसका कॉज होता है रिहिनो वायरस या इन्फ्लुएंजा वायरस, या होता है कोरोना वायरस एटसेट्रा। दोस्तों, जिसके वजह से मेनली ये होता है, और भी बहुत सारे कारण होता है। वेदर चेंजेबल भी बहुत बड़ा फैक्टर है। कभी अगर हम मॉर्निंग में ठंडा वेदर में या ठंडा ठंडा हवा चल रही है, उस वक्त जा रहे हैं, जिसकी वजह भी ये सर्दी जोखम वगैरह हो सकता है। दोस्तों, इसका बहुत ही अच्छा मैं ट्रीटमेंट आप सबों के लिए लेके आया हूँ। दोस्तों, अगर मॉर्निंग में ठंडी ठंडी हवा चल रही है या इवनिंग में ठंडी ठंडी हवा चल रही है, तो एकोनाइट 30 3 मरतबा करके आप दे सकते हैं 15 दिन तक। इंशाल्लाह ताला ये प्रॉब्लम के लिए बहुत ही अच्छा मेडिसिन है। और अगर कभी कभी हम देखते हैं कि पेशेंट का बहुत ज़्यादा छींक होता है, आँख से पानी निकलता है, नाक से पानी बहता है, और ये सब बहुत ज़्यादा छिल जाता है, तो ऐसे सिम्टम में हम एलियम शिपा भी दे सकते हैं 30 दिन में 3 मरतबा करके 10 दिन। दोस्तों, कभी कभी हम देखते हैं कि पेशेंट में बहुत ज़्यादा प्यास रहता है, और शॉर्ट इंटरवल माना हल्का हल्का पानी गिलास में लेकर के वो पीते रहते हैं बीच बीच में, और पेशेंट ख्वाहिश करते हैं कि हमको पानी चाहिए। तो ऐसे केस में हम एलियम शिपा 30 दिन में 3 मरतबा करके 10 दिन तक दे सकते हैं। दोस्तों, कभी कभी हम ऐसा भी देखते हैं कि पेशेंट के नाक से बहुत ही गहरा पानी निकलता है, सर्दी निकलता है, तो जिसके लिए हम हाइड्रेस्टिक्स 30 भी दे सकते हैं, दिन में 3 मरतबा करके 10 दिन। दोस्तों, कभी कभी हम देखते हैं, अक्सर ये इवनिंग में ये प्रॉब्लम अक्सर देखा जाता है कि पेशेंट का बहुत ज़्यादा आँख जलता है, लाल हो जाता है, जिसके कारण अगर कोई प्रॉब्लम हो, जिसके कारण हम यूफ्रेशिया भी दे सकते हैं। अगर 3 मरतबा करके
हफ्ता दिन 7 दिन या 10 दिन यूज़ करें तो ये प्रॉब्लम 100% आराम हो जाएगा। और दोस्तों, मैं आप सबों से एक बात बोलना चाह रहा हूँ, कभी भी आप कोई भी ट्रीटमेंट लें, मेडिसिन लें, तो थोड़ा सा डॉक्टर का एडवाइस ज़रूर लें, डॉक्टर से ज़रूर काउंसल करें, क्योंकि कभी कभी आप सिम्टम को ठीक मैच नहीं कर पाए तो ये मेडिसिन से आपका प्रॉब्लम इतना बेहतर नहीं होगा, इतना अच्छा आपको रिजल्ट नहीं मिलेगा। तो दोस्तों, अब तक के लिए इतना। फिर अगले वीडियो में आप सबों से हम फिर मिलेंगे। जय हिंद, खुदा हाफिज।